तोता और उसका एक बच्चा डेजर्ट पर बैठकर मजे से जूस पी रहे थे। अचानक डेजर्ट पर बारिश होती है। फिर तोते बारिश से बचने के लिए घर बनाने का सोचते हैं और एक ट्रॉली पर कहीं दूर से बड़े बड़े पत्ते लेकर आते हैं और उन पत्तों से एक झोपड़ी बनाने लगते हैं और कुछ ही देर में झोपड़ी बनकर तैयार होता है। फिर बड़ा तोता कुछ आइसक्रीम लेकर आता है और फिर दोनों तोते झोपड़ी के अंदर बैठकर आइसक्रीम पार्टी करते हैं, लेकिन किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं। तोता और उसका एक बच्चा डेजर्ट पर बैठकर मजे से जूस पी रहे थे। अचानक डेजर्ट पर बारिश होती है। फिर तोते बारिश से बचने के लिए घर बनाने का सोचते हैं और एक ट्रॉली पर कहीं दूर से बड़े बड़े पत्ते लेकर आते हैं और उन पत्तों से एक झोपड़ी बनाने लगते हैं और कुछ ही देर में झोपड़ी बनकर तैयार होता है। फिर बड़ा तोता कुछ आइसक्रीम लेकर आता है और फिर दोनों तोते झोपड़ी के अंदर बैठकर आइसक्रीम पार्टी करते हैं, लेकिन किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं।